गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मैथ 2021। फ्रेंड्स, हम आज के वीडियो में जानेंगे हमें अगर सर्दी जुकाम रहता है तो हम सुजोग थेरेपी के द्वारा हमारा सर्दी या जुकाम कैसे ट्रीट करते हैं। सो फ्रेंड्स, जस्ट मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप अगर हमारे चैनल को नए होंगे और आपको हेल्थ से रिलेटेड जानकारी अच्छी लगती होगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको आपके मोबाइल पे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। जैसे भी हम वीडियो अपलोड करते रहेंगे एक जस्ट आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा। सो फ्रेंड्स, जस्ट ये वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं आपको सुजोग थेरेपी के बारे में जस्ट एक 1 मिनट इंट्रो देना चाहूँगा। जिसमें सु एक कोरियन वर्ड है। सु मीन्स हमारा हैंड्स और जोक मीन्स हमारा पैर। हमारे हैंड्स और पैर हमारे बॉडी से रिजेंबल करते हैं। ये लॉ ऑफ सिमिलैरिटी के ऊपर डिपेंड थेरेपी है। जैसे मैंने बताया कि हमारा हैंड है जो रिजेंबल करता है हमारे पूरे शरीर से। ये जो अंगूठा है ये हम रिजेंबल करता है हमारे हेड और नेक से। हेड और नेक में जैसे 2 जॉइंट है, इसमें भी 2 जॉइंट्स है। उसके बाद में ये 2 बाहर वाली उंगलियां हमारे हाथों से रिजेंबल करते हैं। जैसे हमारे हाथ फ्री है तो ये 2 उंगलियां फ्री है। 2 हाथों में जैसे 3 जॉइंट्स है, इसमें भी दोनों उंगलियों में 3 जॉइंट्स है। उसके बाद में 2 बीच वाले पैर है जो फिक्स है, ज्यादा मूवमेंट नहीं होता है, ऐसा स्ट्रेच नहीं होता है, तो ये हमारे 2 पैर है। हमारे पैरों में अगर प्रॉब्लम्स आता है तो ये 2 उंगलियों में हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। उसके बाद में हमारे फ्रंट पोर्शन के बॉडी पे कुछ प्रॉब्लम्स आता है तो यहाँ पे ट्रीट कर सकते हैं, जिसमें चेस्ट और स्टमक हमारा आता है। उसके बाद में हमारे बैक में अगर कुछ प्रॉब्लम आता है, बैक पेन या फिर वर्टिब्रल कॉलम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, तो हम यहाँ पे ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था एक सुजोग थेरेपी का इंट्रो। जैसे हमारा आज का टॉपिक है हमें कुछ सर्दी या जुकाम रहता है तो हम कैसे ट्रीट करेंगे। जस्ट सिंगल पॉइंट थेरेपी से आप आपका सर्दी या जुकाम ठीक कर सकते हैं। तो जस्ट आपको करना क्या है, तो जैसे मैंने बताया हमारा हेड है तो हेड ये थंब से रिजेंबल करता है। तो थंब में हमें कहाँ जाना है, हमारा हेड के ऊपर जो हमारे नोज है, आईज है, यहाँ पे जो पॉइंट्स होंगे हमारा नोज के ऊपर, तो जहाँ पे हमारा नोज हम यहाँ पे लोकेट करेंगे और वहाँ पे पेनफुल पॉइंट क्रिएट होगा। तो जहाँ पे भी पेनफुल पॉइंट क्रिएट होगा वो पेनफुल पॉइंट को जस्ट हमें विद द हेल्प ऑफ पेन और पेंसिल से मसाज करना है। जस्ट मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये 2 हमारे आंखें हैं और ये जो हमारा नोज है, नीचे वाला जो पॉइंट दिख रहा है आपको नोज है, ये नोज के पॉइंट्स को हमें जस्ट क्या करना है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मसाज करना है विद द हेल्प ऑफ पेन और पेंसिल। 100% आपको अगर सर्दी रहता है तो ये 100% यहाँ पे पेनफुल पॉइंट जनरेट होगा ही होगा। और जैसे ये पेनफुल पॉइंट को आप विद द हेल्प ऑफ पेन और पेंसिल से मसाज करोगे तो एक बैक रिफ्लेक्स मैकेनिज्म होगा जो आपके शरीर में प्रॉब्लम हुआ है, जैसे सर्दी या जुकाम हुआ है, तो वो डिसीज पे वो काम करेगा और विद इन 1 और 2 डेज आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। ये थेरेपी आप दिन में 2 या 3 बार ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर ये सिचुएशन में अगर आपको अभी सर्दी होता है तो ये थेरेपी जरूर ट्राई कीजिए। ये थेरेपी साइंटिफिकली प्रूवन थेरेपी है और आपको एक बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। आपने थेरेपी ट्राई करने के बाद में जस्ट मुझे कमेंट कीजिए कि आपको ये थेरेपी का रिजल्ट कैसे आया। अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स,